बंधुगण पिलांकु काश हेबा एक साधारण समस्या अटे। जेबे भी छोट पिलांकु काश होता है तेबे माता पिता बहुत अधिक व्यस्त हो पड़ती। हेले व्यस्त होबार कौन आवश्यकता नहीं, कारण काश कौन रोग होई न थाए। यह शरीर में होता कौन अन्य समस्यार संकेत अटे। कौन आप जानिछंती आयुर्वेदिक रेमेडी साहाय्य आपण निजर छोट पिला थंडा काश भली समस्या को संपूर्ण भाव ठीक करें। केवल गोटे दुईटी उपाय नुहे बरं एमती अनेक प्रकार घरोई उपचार अच्छी जार प्रयोग करी आपण निज छोट पिला थंडा काश भली समस्या को ठीक करें। आज मुझे आपन को सेमिति एक घरोई उपचार बनैबा शिखेबी जार प्रयोग करी आपण निज छोट पिलार थंडा काश भली समस्या को तुरंत ठीक करें। से भिडियो को शेष जाए निहाती देखंतु एवं भिडियो भल लगिले समस्त निहाती शेयर करंतु। किंतु ता पूर्व मैं आपन कहि जदि आपन माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब करना तबे तळे थिबा सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखत नोटिफिकेशन बेल पर निहाती क्लिक करंतु। एहा द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबो ता नोटिफिकेशन आपन माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम रो बहु किछि शिखण जिंस आपन माने शिखिबा को पाइबे। छोट पिला थंडा एवं काश बारंबार होता है एवं सेथिपाई बारंबार डाक्तर परामर्श नेबा को पड़ी था। एलोपैथिक औषधर अधिक सेवन करने द्वारा पिला शरीर उपर तार खराब प्रभाव पड़ी था। सेथिपाई आपण आयुर्वेदिक उपायर प्रयोग करें। आसतु जानिबा पिला काश एवं कफ काढ़िया एक जबरदस्त घरोई उपचार। हेले ताहा पूर्व जानि नियंतु पिला काश हेबार कारण कौन अटे। कोल्ड एंड कफ, फ्लू, क्रूप, हुपिंग कफ, आस्थमा, ट्यूबरकुलोसिस, पॉल्यूशन पिलांकु थंडा काश हेबार मुख्य कारण होता है। थंडा हेबा जोगु पिलांकु काश एवं छाती रे कफ जमा होई पारे। एही अवस्था रे पिलांकु राति रे अधिक समस्या होता है। आस्थमा जोगु हेउथुबा काश कारणरू छोट पिलांकु निश्वास नेबारे अधिक असुविधा होता है। पिलांकु जदि कर्कश युक्त काश हेउछि तेबे एहा क्रूप काश होई पारे। अनेक थर छोट पिला काशी काशी ऑक्सीजन रो अभाव होई जाय। जदि काश सह निश्वास नेबारे असुविधा हेउछि तेबे ताहा ब्रोंकोलिथाइसिस रो लक्षण होई पारे। पिलांकु जदि काश 2-3 सप्ताह रु अधिक दिन हेलानी तेबे परिस्थिति गंभीर होई पारे। सेथिपाई आदौ व्यस्त होंतु नाही। आजिर एही रेमेडी निहाती ट्राई करंतु। आजिर एही रेमेडी बनेया पई आपनकु आवश्यकता पड़िबो पानपत्र। 8 रु 10 टी पानपत्र नियंतु एवं ताहाको भलो भाबे धोई सुखेई दियंतु। एबे आपण सेही पानपत्र को गोटे लोहा करेई को नियंतु एवं ताहाको लो फ्लेम रे सेकंतु। एहाको सेते पर्यंत सेकंतु जेमिति एहा हल्का ब्राउन कलर होई जिवो। एहा संपूर्ण आयुर्वेदिक घरोई उपचार अटे जहा टोटाली नेचुरल अटे। एथुरु आपनको पिला को कोनोसी क्षति पहुंची न थाए। आपनको पिला को कोनोसी भी एलोपैथिक मेडिसिन देबा पूर्व एहाको थरे बने ट्राई करंतु, कारण एलोपैथिक मेडिसिन रो अधिक सेवन द्वारा आपनको सेथुरु साइड इफेक्ट देखिबा को मिली थाए। जेबे एहा डार्क ब्राउन कलर होई जिवो तेबे आपण गैस बंद करि दियंतु। एबे आमे एहाको छाणी नेबा। छांकिनी सहायता रे आपण एहाको भलो भाबे छाणी नियंतु। आपण एहार पूरा फाइन पाउडर प्रस्तुत करंतु। एही गुंड को आपण स्टोर करी रखि परिबे। 2 रु 3 मास पर्यंत आपण एहाको स्टोर करी रखि परिबे। जेबे भी आपनको पिला को थंडा काश भली समस्या हेबो तेबे आपण एही गुंडरू 1/4 नियंतु। एबे आपण सेतिरे 1 चामच महू मिसांतु। एहाको भलो भाबे मिक्स कर दियंतु। 6 मास रु 1 वर्ष पर्यंत छोट पिला राति रे सोइबा पूर्वरु आपण एहार आधा चामच बा 1/4 खुआंतु एवं 1 वर्ष रु 7 वर्ष पर्यंत छोट पिला आधा चामच दिन रे 2 थर खुआंतु। एहार प्रयोग करी देखंतु, देखिबे पिला छाती रे जमा कफ सेमानक थंडा काश भली समस्या संपूर्ण भाव ठीक होई जिवो। बेस्ट रिजल्ट पाइबा पाई 3 दिन पर्यंत आपण एहाको ट्राई करंतु। देखिबे आपनक पिलार थंडा काश भली समस्या रु अमेजिंग रिजल्ट मिलिबो। तेबे आशा करछि आज एही सुंदर भिडियोटी आपनको निहाती भल लागिथिबो। जदि आज एही भिडियोटी आपनको टिके भल लागते तेबे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार भिडियो देखा पई हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। ते बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।